अच्छा सुलाऊं? नो। अच्छा बुलाऊं गप्पू भैया को? ना सो रहा? ला चलो गप्पू भैया को बुलाऊं। आई ग्लोज करो वरना, आई ग्लोज करो वरना गप्पू भैया आ जाएंगे। यारो बुलाऊं चाचू को? पापा। बस अभी आके नींद उड़ेगी ना तो फिर सो बस बस हो गया। ओ आ तू पीती पॉकेट पो हाँ पो हाँ पॉकेट पो हाँ पॉकेट